अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको बुखार आता है, नज़ला, जुकाम, खांसी होती है, बार बार बुखार लौट कर आता है, सर में दर्द बहुत ज्यादा होता है, तो आप बिल्कुल घबराओ मत। या आपको छींका आती है तो तब भी मत आप घबराओ। इंशाअल्लाह ताला ये नुस्खा जो आप देख रहे हैं, इन सब चीजों के लिए बहुत ही जबरदस्त नुस्खा है दोस्तों। आपको लेना है सबसे पहले तुरबुद 1 किलो, फिर आपको लेना है किशमिश खुश्क 500 ग्राम, फिर आपको लेना है उस्तु खुद्दूस 1 किलो, फिर आपको लेना है गाऊ ज़बा 500 ग्राम, फिर आपको लेना है चरायता तल्ख 500 ग्राम, फिर आपको लेना है मुलैठी 500 ग्राम। दोस्तों, उसके बाद जो सब चीजों को एक जगह मिलाकर कोड पे छानकर जो है बारीक पाउडर बना लेना है। उसके बाद सुबह शाम खाली पेट 5-5 माशा आधी आधी चम्मच ये चाय के साथ इस्तेमाल करनी है। इंशाअल्लाह दोस्तों, आपके सर में दर्द कितने भी होता हो, बुखार रहता हो, नज़ला जुकाम रहता हो, खांसी होती हो, दोस्तों बिल्कुल खत्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। और जो है सारी की सारी बीमारियां आपकी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएंगी। दोस्तों, अगर मेरी बताई हुई वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके मुझे बताएं और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि वो भी फायदा उठा सकें। और आप हमारी वीडियो से और देखने चाहते हैं नई से नई वीडियो जानकारी के लिए, तो हमारे YouTube चैनल फेमस दवाखाने को जो है आप जो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में नई नुस्खे नई जानकारी के साथ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।